हेलो फ्रेंड, नमस्कार दोस्तों। स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल मेडिकल हेल्थ में। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे एस्कोरिल डी प्लस के बारे में। ये सिर्फ हमारे लिए किस प्रकार उपयोगी होते हैं और क्या इसके साइड इफेक्ट होते हैं। दोस्तों आज ये सारी जानकारी इस वीडियो हम देने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को लास्ट तक देखिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारे नोटिफिकेशन आपको जल्दी से मिल सके। जी हाँ दोस्तों, ये सिर्फ खांसी के लिए उपयोग में आती है। इसका उपयोग सूखी खांसी में भी करते हैं। सामान्य सर्दी हो या एलर्जी हो किसी प्रकार की, या बहती नाक हो, आंखों में पानी आता है, या छींक आती है, खुजली होती है, तो इन सारी समस्याओं में इस सिरप का उपयोग हम कर सकते हैं दोस्तों। यानी किसी प्रकार की खांसी होती है, सूखी खांसी होती है, तो इन सारी समस्याओं में इस सिरप का उपयोग करते हैं। बात करते हैं दोस्तों इसके साइड इफेक्ट की। जी हाँ दोस्तों, इस सिरप को लेने से कुछ साइड इफेक्ट हो सकते हैं, जैसे उल्टी होना, मतली होना, शरीर पर छोटे छोटे लाल दाने होना। ये ऐसे कॉमन साइड इफेक्ट होते हैं। अगर ऐसी कोई भी समस्या है तो आप तुरंत डॉक्टर के पास जाके उनसे मिल सकते हैं दोस्तों। बात करते हैं दोस्तों इसको कैसे लेना है, तो इसको आप दिन में 3 बार ले सकते हैं, सुबह, शाम और दिन में। अब दोस्तों आपको हमारी बताई हुई जानकारी कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइए, और उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा। तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए। थैंक यू सो मच।